हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू दिस यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको बहुत ज़्यादा नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार की शिकायत रहती है। आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी मेडिसिन पर रिव्यू दिया जाएगा जो इन सब मसलों का हल है। तो वीडियो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, बेल आइकन को प्रेस लाजमी कर लें ताकि आपको डेली बेसिस पे हेल्थ के मुतालिक अपडेट्स मिलती रहें। तो बात करते हैं आज की मेडिसिन की, जिसका नाम है कोल्ड्रेक्स। कोल्ड्रेक्स टैबलेट नज़ला, खांसी, ठीक है, खांसी, ज़ुकाम, इसके अलावा बुखार की कैफ़ियत में दी जाती है। इसकी अगर हम फ़ॉर्मूलेशन की बात करें तो इसमें पैरासिटामोल शामिल है, पैरासिटामोल साल्ट शामिल है इसमें। इसके अलावा इसमें डेक्स्ट्रोमीथ्रोफन शामिल है और इसके अलावा इसमें क्लोरफेनारिमीन शामिल है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का साल्ट है इन सब मसलों के लिए। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम रहता है, फ्लू रहता है, ठीक है, कफ़ रहती है, खांसी रहती है, वो लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को आप इसकी डोज़ेज बच्चों को में अगर इशू है तो बच्चों को आप इसकी 1 टैबलेट डेली दे सकते हैं। अगर 15 साल से ज़ायद उम्र के अफ़राद इसको इस्तेमाल करते हैं तो दिन में 2 दफ़ा आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, एक सुबह और एक रात को खाने के बाद। इसकी एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट्स अवेलेबल होती हैं, जो कि आपको ईज़िली किसी भी फ़ार्मेसी से आपको पाकिस्तान में मिल जाएगी। तो व्यूअर्स, ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर आपको नज़ला ज़ुकाम रहता है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट ये है कि आप डॉक्टर्स की हिदायत के मुताबिक ही इसको इस्तेमाल करें। तो व्यूअर्स, ये है कोल्ड्रेक्स टैबलेट पर कंप्लीट रिव्यू। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।